إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم وقال تعالى ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقال تعالى قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اشہر حج یعنی حج کے مہینے ہمارے درمیان ہیں اور فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے دنیا کے کونے کونے سے عازمین حج بیت اللہ کی طرف سفر کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو بیت اللہ تعمیر کرنے کا حکم فرمایا. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. جب ہم نے ابراہیم کو کعبے کی جگہ مقرر کر دی اور اس شرط پر کہ ہماری ذات اور صفات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے اور اس گھر کو طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں، رکوع سجود کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھیں گے، اور اللہ نے ان کو حکم دیا کہ اب آپ اعلان کر دیں کہ لوگ اس گھر کا حج کرنے کے لیے آئیں، پیدل، سواریوں پر، دبلے پتلے اونٹوں کے ذریعے بیت اللہ کے حج کے لیے آئیں. ساری دنیا سے توحید کا نغمہ بلند کرتے ہوئے عازمین حج بیت اللہ کی طرف سفر کر رہے ہیں. ہر ایک کی زبان پر اللہ تعالیٰ کی توحید کا کلمہ ہوتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. میں حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں. بلا شبہ تمام تر تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، تمام تر نعمتیں اور یہ کائنات سب تیری ہے. لا شریک لک، تیرا کوئی شریک نہیں، یہ توحید کا نغمہ ہے، توحید کا نعرہ ہے، توحید کا اعلان ہے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو ہم سب کے لیے اللہ رب العالمین نے اسوہ اور نمونہ بنایا ہے.
इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी इम्तिहानात से, आजमाइशों से भरी हुई है, और उनका एक ही मिशन था कि दुनिया में बसने वाले लोगों, एक अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ। यही दावत दावत तौहीद है, और यही दावत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत थी, और यही दावत तमाम लोगों के लिए इसमें नमूना है। अल्लाह ताला ने अपने नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म फरमाया, तुम अवहैना इलैक, फिर हमने आपकी तरफ वही भेजी, अनित्तबिअ मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन, कि आप मिल्लत इब्राहीम की इत्तबा करें, मिल्लत इब्राहीम की पैरवी करें जो हनीफ थे। हनीफ कहते हैं तमाम दुनिया के माबूदों से कटकर सिर्फ़ एक अल्लाह ताला का हो जाना, इसको हनीफ बोलते हैं। वमा काना मिनल मुशरिकीन, जो मुशरिकीन में से नहीं थे। अल्लाह ने फरमाया कुल सदकल्लाह, अल्लाह की बात सच्ची है, आप कह दीजिए कि अल्लाह की बात सच्ची है। फत्तबिउ मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन, कि मिल्लत इब्राहीम की पैरवी करो जो हनीफ थे, यकसू होकर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे थे। वमा काना मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन में से नहीं थे। तौहीद बहुत बड़ी नेमत है और इस्लाम की बुनियाद है। अकीदा तौहीद में जितने मजबूत होंगे उतना ईमान मजबूत होगा, और अकीदा तौहीद जितना कमज़ोर होगा उतना ईमान भी कमज़ोर होगा, और आमाल की कबूलियत का दारोमदार अकीदा तौहीद की मजबूती पर है। शिर्क से बचना, शिर्क से दूर रहना, ये हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और ये जानना ज़रूरी है कि कौन से काम शिर्क हैं, शिर्क किसे कहते हैं। शिर्क की मुख्तसर तारीफ़ ये है कि अल्लाह ताला की जो सिफात हैं उन्हें किसी दूसरे में तस्लीम कर लेना, ये शिर्क है। अल्लाह ताला की सिफात को किसी दूसरे में तस्लीम करना, इसे शिर्क कहते हैं। अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जब नबी बनाकर भेजा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले तौहीद का ऐलान फरमाया। सफ़ा पहाड़ी पर खड़े होकर यही फरमाया था, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगो इस बात का इकरार कर लो कि अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, तुम कामयाब हो जाओगे। अरब के लोग शिर्क में मुब्तला थे, मुख्तलिफ तरीक़ों से शिर्क के काम अंजाम देते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको कुरान करीम के ज़रिए और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ज़रिए तौहीद की तरफ बुलाया, शिर्क की मजम्मत की, शिर्क से बचने और दूर रहने का हुक्म दिया, और शिर्क और तौहीद को समझाने के लिए बेशुमार मिसालों को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान किया है। मुशरिकीन मक्का का शिर्क क्या था? उनका शिर्क यही था कि जिन बुतों के आगे वो झुकते थे, जिन बुतों पर चढ़ावा चढ़ाते थे, जिन बुतों को रुकू सुजूद जिनके लिए करते थे, उन्हें वो अपने और अल्लाह ताला के दरमियान सिफारशी मानते थे कि ये हमारे सिफारशी हैं। अल्लाह ताला को मानते थे, रब मानते थे, बारिश का बरसाने वाला मानते थे, कुरान मजीद में तफसीलात मौजूद हैं, ज़मीन व आसमान का खालिक मानते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत के कायल थे, लेकिन उलूहियत में, अल्लाह की इबादत में अल्लाह के बंदों को शरीक ठहराते थे। जो बुत बैतुल्लाह में मौजूद थे वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने के बुज़ुर्गान दीन और अवलिया अल्लाह के बुत थे,
उन्हीं को वो अपना सिफारशी समझते थे। क़ुरान मजीद में सूरह यूनुस में अल्लाह ताला ने फरमाया وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ ये लोग अल्लाह ताला को छोड़कर अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत करते हैं, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफउहुम, वो ना नुकसान पहुंचा सकते हैं और ना नफ़ा पहुंचा सकते हैं। ये लोग कहते क्या हैं, इनका अकीदा क्या है? वयकुलून हा उला शुफाउना इंदल्लाह, इनका कहना ये है कि ये बुत जिनके आगे हम झुक रहे हैं ये अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारशी हैं। आज मुसलमानों में ये शिर्क मौजूद है, कब्र परस्ती की सूरत में वहाँ भी बिल्कुल यही अकीदा है। कब्र परस्ती करने वाले मुसलमान यही अकीदा रखते हैं कि ये बुज़ुर्गान दीन, ये अल्लाह के अवलिया, ये अल्लाह और हमारे दरमियान सिफारशी हैं, ये हमारी सिफारिश करेंगे और हम तो इनसे दुआ के लिए कहते हैं कि आप अल्लाह से हमारे लिए दुआ करें। तो सेम है मुशरिकीन अरब का, मुशरिकीन मक्का का जो अकीदा था वही अकीदा आज के मुशरिकों का है जो कलमा पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं, हज करते हैं, उम्रे करते हैं, लेकिन उसके साथ में अल्लाह ताला के साथ शिर्क भी करते हैं। एक और जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना तद्उना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अम्सालुकुम फद्उहुम फलयस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिकीन। मुशरिकीन अरब के अलावा मुसलमानों में जो मुशरिकीन हैं, जो शिर्क करते हैं दीन के नाम पर, वो ये कहते हैं कि जिन जिन आयात में अल्लाह ताला के अलावा का ज़िक्र है उनसे मुराद बुत हैं, ये अवलिया अल्लाह नहीं हैं, ये अल्लाह के अवलिया जो हैं कब्रों में मदफून, ये मुराद नहीं हैं बल्कि मुराद बुत हैं। ये आयत इसकी तरदीद करती है। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लज़ीना तद्उना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अम्सालुकुम, अल्लाह ताला के अलावा जिनकी इबादत करते हैं ये लोग वो कौन हैं? इबादुन अम्सालुकुम, तुम्हारी तरह अल्लाह के बंदे हैं, तुम्हारी तरह अल्लाह के बंदे हैं। फद्उहुम फलयस्तजीबू लकुम, ये पुकारें उनको, आवाज़ दें, दुआएँ करें और उनसे उसका जवाब लें अगर ये सच्चे हों। अगर ये सच्चे हैं तो अपनी पुकार का जवाब उनसे हासिल करें। अल्लाह ताला ने इस आयत में वाज़े कर दिया है कि ये अल्लाह के अलावा जिनको पूज रहे हैं, जिनके आगे सजदे कर रहे हैं, कब्रों के तवाफ़ भी होते हैं, कब्रों पर नजराने भी चढ़ाए जाते हैं, वहाँ से औलाद भी मांगी जाती है, वहाँ से रोटी रोज़ी में बरकत भी हासिल मांगी जाती है और शिफा भी तलब की जाती है, ये सब काम अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है, तो ये अपना सिफारशी समझते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लज़ीना तद्उना मिन दूनिही मा यमलिकूना मिन क़ितमीर इन तद्उहुम ला यस्मऊ दुआअकुम वलौ समिऊ मस्तजाबू लकुम व यौमल क़ियामति यकफुरूना बिशिर्किकुम वला युनब्बिउका मिस्लु खबीर। या अय्युहन नास अंतुमुल फ़ुक़राउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीयुल हमीद। अल्लाह ताला के अलावा जिन जिन की इबादत की जाती है, जिनके आगे ये लोग झुकते हैं, जिनसे दुआएं करते हैं, जिन्हें पुकारते हैं, मा यमलिकून मिन क़ितमीर, वो तो क़ितमीर के भी मालिक नहीं हैं। बड़ी अहम मिसाल अल्लाह ताला ने दी है। क़ितमीर कहते हैं खजूर की गुठली के ऊपर जो एक बहुत हल्का सा छिलका होता है सफ़ेद, उसे क़ितमीर बोलते हैं। इतनी मामूली सी चीज़ के भी मालिक नहीं हैं ये, जिनके आगे झुक रहे हो, जिनसे फरियादें कर रहे हो, जिनसे मांग रहे हो, औलाद तलब कर रहे हो, रोटी रोज़ी मांग रहे हो, शिफा तलब कर रहे हो, यानी जुमला इबादात के जो काम हैं वो अंजाम दे रहे हो, तो सुन लो
मा यमलिकून मिन क़तमीर, ये तो क़तमीर के भी मालिक नहीं हैं। खजूर की गुठली पर जो हल्का सा छिलका होता है उसके भी मालिक नहीं हैं। इन तदउहुम ला यस्मउ दुआकुम, इनको पुकारो तुम ये तुम्हारी पुकार का जवाब नहीं देंगे। वलौ समयउ इन तदउहुम ला यस्मउ दुआकुम, ये तुम्हारी दुआ सुनेंगे नहीं, ये सुनते ही नहीं हैं, न ये देखते हैं, न ये चलते हैं, न ये फिरते हैं, न ये हरकत करते हैं, कुछ भी नहीं है। ला यस्मउ दुआकुम, ये उनकी दुआएं सुनते ही नहीं हैं। अल्लाह फरमाता है वो तुम्हारी दुआएं सुनते ही नहीं हैं। वलौ समयउ मस्तजाबु लकुम, और बेफर्ज़ महाल अगर सुन लें तो जवाब नहीं देंगे, जवाब नहीं देंगे। अल्लाह ताला फरमाता है वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम, और क़ियामत के दिन ये अवलिया अल्लाह तुम्हारे शिर्क का इनकार करेंगे। वो कहेंगे हमने तुमसे नहीं कहा था, हमने तुमसे नहीं कहा था कि तुम हमारी कब्र पे आगे झुको, चादरें चढ़ाओ, चढ़ावे चढ़ाओ, हमसे मांगो, हमने नहीं कहा था। वयकफुरून बिशिर्किकुम वला युनब्बिउका मिस्लु खबीर, और अल्लाह ताला बड़े पते की बात बताता है। उसके बाद जो अगली आयत है उसमें सारी इंसानियत को खिताब किया है, या अय्युहन नास, ए लोगो अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ए लोगो तुम सब अल्लाह के फ़कीर हो, तुम सब अल्लाह के मोहताज हो। सारी इंसानियत आ गई, सारे अंबिया, सारे सहाबा, तमाम अहले बैत, सारे अवलिया, तमाम मुहद्दिसीन, तमाम फुकहा, सारे सुलहा और सारे बदकार, हर नेक आदमी, हर गुनाहगार और सारी इंसानियत, चाहे वो मुस्लिम हो कि गैर मुस्लिम हो, सारे आ गए। या अय्युहन नास, ए लोगो अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम सब अल्लाह के फ़कीर हो, अल्लाह के मोहताज हो। वल्लाहु हुवल गनीयुल हमीद, और अल्लाह रब्बुल आलमीन गनी है और सब कुछ तारीफ़ उसी के लिए है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद के सिलसिले में बड़ी वजाहत के साथ अपनी किताब में मिसालें बयान कर दी हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया वला तदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउक वला यदुर्रुक फइन फअलत फइन्नक इज़म मिनज़्ज़ालिमीन व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु व इन युरिदक बिखैरिन फला राद्द लिफ़ज़लिह युसीबु बिही मन यशाउ मिन इबादिही व हुवल गफूरुर रहीम। और वला तदउ मिन दूनिल्लाह, अल्लाह ताला के अलावा किसी को मत पुकारो। माला यनफउका, वो तो तुम्हें नफ़ा नहीं दे सकते। वला यदुर्रुक, और न तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। फ़इन फ़अलता, अगर तुमने ऐसा किया, फ़इन्नक इज़म मिनज़्ज़ालिमीन, तो तुम ज़ालिमों में से हो जाओगे। वइन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फ़ला काशिफ लहू इल्ला हू, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी को तकलीफ़ पहुँचाना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत उसे दूर नहीं कर सकती। अल्लाह किसी को तकलीफ़ पहुँचाना चाहे तो दुनिया की कोई ताकत उसे दूर नहीं कर सकती सिवाय अल्लाह के। वहीं युरिद का भी खैरिन फला राद्द लिफ़ज़लिह, और अल्लाह किसी के साथ भलाई का इरादा फरमाए तो कोई उसको रोक नहीं सकता। युसीबु बिही मन यशाउ मिन इबादिही, अल्लाह अपने बंदों में से जिसको चाहे अता फरमाए। वहुवल गफूरुर रहीम, बिला शुबा वो माफ़ फरमाने वाला है और नहायत मेहरबान है। इसी तरह मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक और जगह फरमाया वल्लदीन यदउन मिन दूनिल्लाह ला यखलुकून शैअ वहुम यखलकून अमवातुन गैरु अहयाइन वमा यशऊरून अय्यान युबअथून। वो लोग जो अल्लाह ताला के अलावा दूसरों की इबादत करते हैं, दूसरों को पुकारते हैं, ला यखलुकून शैआ, उन्होंने तो कोई चीज़ भी नहीं बनाई है। इस कायनात में जितनी चीज़ें हैं
इनमें से कुछ भी उन्होंने नहीं बनाया है। वहुम युखलकून, वो खुद बनाए गए हैं, वो खुद पैदा किए गए हैं। अल्लाह ताला के अलावा तमाम अंबिया पैदा किए गए हैं, सब माँ बाप के ज़रिए पैदा किए गए हैं, अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के और आदम अलैहिस्सलाम बगैर माँ बाप के। सारी इंसानियत अल्लाह की मखलूक है, सबको अल्लाह ने पैदा किया है, और इसी तरह सारे जिन्नात अल्लाह की मखलूक है। मखलूक ने खालिक की तरह कोई चीज़ पैदा नहीं की है। खालिक ने आसमान बनाया, ज़मीन बनाई, नहरें बनाई, पहाड़ बनाए, चांद बनाया, सूरज बनाया, सितारे बनाए, ये पूरी कायनात खड़ी कर दी अल्लाह ने। तो अल्लाह की जो मखलूक है, जो पैदा किए गए हैं, उन्होंने तो कुछ भी पैदा नहीं किया है। अमवातुन गैरु अहया, ये मुर्दे हैं, जिंदा नहीं हैं। जिनकी कब्रों में तुम खड़े होकर उन्हें पुकार रहे हो, अमवातुन गैरु अहया, ये तो मुर्दे हैं, जिंदा नहीं हैं। वमा यशऊरून अय्याना युबअसून, इनको तो ये भी खबर नहीं है कि कब उठाए जाएंगे, इस बात का भी शऊर नहीं है कि कब उठाए जाएंगे। ऐसों के आगे तुम हाथ बांधे खड़े हो, उनसे फरियादे कर रहे हो, अल्लाह के बंदो उस अल्लाह के आगे फरियाद करो जो हमेशा से है, हमेशा रहेगा, और कभी सोता नहीं है, कभी उसे ऊंग नहीं आती है। सोना तो दूर की बात है, ऊंगता भी नहीं है, और हर एक की सुनता है, हर एक की समझता है, उसको पुकारो। जो मुर्दे हैं, जिन्हें पता ही नहीं है, न सुनते हैं, न देखते हैं, न चलते हैं, न फिरते हैं, तुम उनकी इबादत कर रहे हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अंबिया के बारे में भी कुरान मजीद में बड़ी तफसील के साथ शिर्क और तौहीद के मसले को बयान किया है। एक जगह अल्लाह ताला ने 18 नबियों का ज़िक्र किया है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलादें और उनके बाद फिर दूसरे अंबिया। वहबना लहू इसहाक व याकूब, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक और याकूब दिए, और उसके बाद फिर अंबिया का तज़किरा फरमाया है। 18 नबियों का ज़िक्र किया है सूरह अनाम में, और उसके बाद फरमाया वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून, अगर ये शिर्क करेंगे, अगर ये भी शिर्क करेंगे तो इनके आमाल इकारत कर दिए जाएंगे। अल्लाहु अकबर। हालांकि अंबिया शिर्क से महफूज हैं, अंबिया बुराइयों से महफूज हैं, अल्लाह ने बंदों को समझाने के लिए, उम्मत के अफराद को समझाने के लिए नबियों के नाम लिए हैं, और ये कहा अगर ये भी शिर्क करेंगे तो इनके भी आमाल इकारत हो जाएंगे। और एक मकाम पर ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र फरमाया, और फरमाया वलकद ओहैना इलैक, हमने आपकी तरफ़ वही की है, और आपसे पहलों पर भी वही की है, लैन अशरकत लयहबतन्ना अमलुक वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके आमाल इकारत हो जाएंगे और आप घाटा पाने वालों में शामिल होंगे। जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी शिर्क नहीं किया, नबुव्वत से पहले की ज़िंदगी में भी शिर्क नहीं किया, और अंबिया की ज़िंदगी महफूज होती है, अल्लाह हिफाजत फरमाता है, यही उनकी इस्मत है, इसीलिए उनको मासूम कहा जाता है। लेकिन मिसाल देकर फरमा दिया कि अगर हमारे अंबिया भी शिर्क करेंगे तो उनके लिए भी बख्शिश का खाना नहीं है, उनके अमाल बर्बाद हो जाएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मैं ज़िक्र कर रहा था, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस घर में आँख खोली थी वो बुतपरस्ती का मरकज़ था। हज़रत इब्राहीम के वालिद बुत तराशते थे, बुत बनाते थे और उसकी तिजारत करते थे।
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَا، اور ابراہیم نے جب اپنے والد سے کہا جو بت بناتے تھے، بت پرستی تو کرتے ہی تھے، بتوں کی تجارت بھی کرتے تھے، بت گری بھی کرتے تھے، انی اراک وقومک فی ضلال مبین، والد سے کہا کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ اور پوری قوم واضح گمراہی کے اندر ہے، کھلی ہوئی گمراہی میں ہے۔ فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوش میں، یعنی بڑے ہیں، سمجھدار ہیں اور اپنے رب کی تلاش میں ہیں۔ بت پرستی ان کو سمجھ میں نہیں آئی کہ خود ہی اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں پھر خود ہی اس کے آگے جھکتے ہیں، ان کے دل نے قبول ہی نہیں کیا بت پرستی کو، ذہن و دماغ نے قبول ہی نہیں کیا، رب کی تلاش میں ہیں۔ رات کا وقت ہوا، دیکھا کہ ستارہ چمک رہا، فرمایا ھذا ربی، یہ میرا رب ہے۔ فلما افل قال لا احب الافلین، جب وہ ستارہ غروب ہو گیا تو فوراً کہا کہ نہیں، غروب ہونے والے سے میں محبت نہیں کرتا ہوں، جو رب ہے وہ غروب نہیں ہوتا ہے، اس پر زوال نہیں آتا ہے۔ ستارہ دیکھا، رب کی تلاش میں ہے، فوراً کہا ھذا ربی، یہ میرا رب ہے، لیکن جب ستارہ غروب ہو گیا تو فوراً اس کی ربوبیت کا انکار کر دیا۔ اس کے بعد فلما را القمر بازغا قال ھذا ربی، پھر چاند دیکھا انہوں نے، چاند دیکھا تو وہ ستارے سے بڑا تھا، کہا یہ میرا رب ہے۔ فلما افلا قال لئن لم يهدنی ربی لأكونن من القوم الضالین، فوراً فرمایا جب چاند غروب ہو گیا، چاند دیکھنا بند ہو گیا، تو فرماتے ہیں کہ اے میرے رب، مجھے سیدھا راستہ دکھا دے، سیدھا راستہ عطا فرما دے، میں گمراہ قوم میں سے نہ ہو جاؤں۔ اس کے بعد فلما را الشمس بازغۃ قال ھذا ربی ھذا اکبر، جب سورج نکلا اور سورج پر نظر پڑی تو فرمایا ھذا ربی ھذا اکبر، یہ میرا رب ہے اور یہ سب سے بڑا ہے، ظاہر ستارے سے بھی بڑا ہے، چاند سے بھی بڑا ہے، روشنی بھی زیادہ ہے۔ لیکن فلما افلت قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، جب سورج بھی غروب ہو گیا تو کہا کہ میں شرک سے بیزار ہوں، ان کو رب نہیں مانتا ہوں، جو غروب ہو جائے گا وہ رب نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے بعد فرماتے ہیں انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں ان تمام معبودان باطل سے اپنا منہ موڑتا ہوں، دنیا میں جن جن لوگوں کی عبادت کی جا رہی ہے سب سے اپنے چہرے کو پھیر لیتا ہوں اور اس کی طرف متوجہ ہوتا ہوں جس نے زمین و آسمان کو بنایا ہے، اس کی طرف متوجہ ہوتا ہوں جس نے زمین و آسمان کو بنایا ہے، اور تمام بت پرستی، شرک اور اس طرح کی خرافات سے یکسو ہوتا ہوں، وما انا من المشرکین، اور میں مشرکین میں سے نہیں ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کو پا لیا، توحید ان کو مل گئی، اللہ کی معرفت حاصل ہو گئی۔ اس کے بعد اپنے والد کو پھر دعوت دیتے ہیں، بات لمبی ہو رہی ہے، واقعات بہت سارے ہیں، سب کو بیان کرنا مقصود نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام، جن پر ہم اپنی نمازوں میں، درود میں جن کا ذکر آتا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی اولاد میں سے ہیں اور جن کے اسوے کو ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے، ان کی دعوت توحید کی دعوت تھی، شرک سے نفرت تھی،
शिर्क से बेजारी थी और शिर्क से अपने आप को बचाना ये उनकी दावत थी। हम इस पर गौर करें और शिर्क से बचें, अल्लाह की तौहीद के अकीदे को मज़बूत करें। बाकी बातें इंशाअल्लाह आइंदा। अकूल कौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूह इन्नहू काना गफ्फारा।